टू ऑल ऑफ यू, वेलकम टू सी एस सोल्यूशन। एचपी हाई कोर्ट से निकल कर आ चुका है बहुत बड़ा अपडेट उन कैंडिडेट के लिए जिन्होंने दिया था एचपी हाई कोर्ट क्लर्क का एग्ज़ाम। जी हाँ, बिल्कुल, अब आ चुका है आपका शेड्यूल मेन रिटन टेस्ट प्लस टाइपिंग टेस्ट। आपका जो मेन टेस्ट होगा और टाइपिंग होगा एक साथ। कब होगा? 31 जुलाई 2022 को। ये देखिए, दिस इज़ फॉर इंफॉर्मेशन ऑफ ऑल कंसर्न कैंडिडेट दैट द रिटन एंड टाइपिंग टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ क्लर्क कम प्रूफ रीडर हाई कोर्ट इज शेड्यूल्ड टू बी हेल्ड ऑन 31 जुलाई 2022। संडे को होगा एंड टाइम क्या रहेगा आपका 10:30 बजे। दोनों आपके एक साथ आ चुके हैं। जब आपका इसका रिजल्ट आया था स्क्रीनिंग का, मैंने आपको उसी दिन बताई थी कट ऑफ इसकी कि हर कैटेगरी की कट ऑफ क्या रही है। और आज जो इनकी कट ऑफ आई है, मैच लिस्ट आई है, वो डिट्टो करती है मैच मेरी उस वीडियो से। देखते हैं इस लिस्ट को कि कौन कौन से इसमें नंबर है कैंडिडेट के। नंबर ऑफ कैंडिडेट के नाम देख लेते हैं। ये रही उन कैंडिडेट की लिस्ट जो सिलेक्ट हुए हैं आपके मेन रिटन टेस्ट प्लस टाइपिंग टेस्ट के लिए एचपी हाईकोर्ट में क्लर्क के लिए। जनरल की टोटल थी 12 पोस्टें और जो कट ऑफ गई है वो गई है 82। मैंने आपको बताया था उस दिन जब रिजल्ट आया था कि कट ऑफ इसकी 82 गई है। 76 कैंडिडेट हुए हैं सिलेक्ट जनरल कैटेगरी के लिए 12 पोस्ट के लिए। ये रहे उनके नाम 1 बाई 1। मैं स्लो कर रहा हूँ, आप चेक कर सकते हो अपना नाम वीडियो को पॉज करके। और रही बात इसकी पीडीएफ की, आपको जो पीडीएफ है वो मिलेगी टेलीग्राम चैनल पे एंड टेलीग्राम का लिंक कहाँ मिलेगा? वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे। टोटल 76 कैंडिडेट ऐसे हैं जनरल के जो सिलेक्ट हुए हैं मेन रिटन टेस्ट के लिए प्लस टाइपिंग टेस्ट के लिए। ये तो होगी बात जनरल कैटेगरी की। अब बात करते हैं द नेक्स्ट कैटेगरी एससी कैटेगरी शेड्यूल कास्ट। टोटल थी इसमें 3 पोस्टें एससी की और कट ऑफ गई है इसमें 78 नंबर की कट ऑफ गई है एससी के लिए। टोटल इसमें बुलाए गए हैं आपके 20 कैंडिडेट 3 पोस्ट के लिए। 3 6 18 2 20। अब जाती है आपकी शेड्यूल ट्राइब एसटी कैटेगरी। ये आपकी सिंगल पोस्ट है एक, और एक पोस्ट के लिए कट ऑफ गई है 79 79 नंबर की कट ऑफ गई है एक पोस्ट के लिए। और इसमें बुलाए गए हैं 6 कैंडिडेट फॉर दी टाइपिंग टेस्ट प्लस मेन टेस्ट। मतलब आपके 2 टेस्ट होंगे सेम डे पे। नेक्स्ट कैटेगरी आती है आपकी फिजिकल हैंडीकैप्ड। 5 पोस्टें हैं, सॉरी 5 इसका कोड है और इसमें एक पोस्ट है। कट ऑफ गई है 61। टोटल कैंडिडेट बुलाए गए इसमें 6। नेक्स्ट EWS 2 पोस्टें हैं, कट ऑफ गई है 82। मतलब जनरल UR की प्लस जनरल EWS की कट ऑफ गई है 82, दोनों सेम गई है। इसमें बुलाए गए टोटल आपके 18 कैंडिडेट। तो ये रहे उन कैंडिडेट के नाम जो 31 जुलाई को आएंगे टेस्ट देने के लिए, मेंस का भी प्लस टाइपिंग का भी। अब बात करते हैं सिलेबस की कि आपका सिलेबस क्या है, आपने क्या पढ़ना है पेपर के लिए। ये जो सिलेबस है ये है द कंप्लीट सिलेबस। लेकिन जो उसका आपका जो पार्ट 1 है वो हो चुका है स्क्रीनिंग टेस्ट। अब बात करेंगे हम पार्ट बी की। पार्ट बी आपका क्या है? मेन रिटन टेस्ट, जिसमें आपका आएगा कंप्यूटर, इंग्लिश, हिंदी। टोटल आपके 3 सब्जेक्ट आएंगे। पेपर आपका रहेगा 80 नंबर का एंड टाइम रहेगा 2 घंटे का। फर्स्ट ऑफ ऑल आपका आएगा एस्से इन इंग्लिश। आपको लिखना है इंग्लिश में एस्से 300 शब्द का, जो आपको मिलेंगे 15 नंबर का होगा ये पेपर। सॉरी 15 नंबर का आपका होगा एस्से। आया आपका होगा फर्स्ट। सेकंड हिंदी में लिखना है आपने एस्से, सेम 300 वर्ड का एस्से होगा और ये होगा 15 नंबर का। मतलब एक एस्से इंग्लिश में एक एस्से हिंदी में, दोनों होंगे 15 नंबर के। नेक्स्ट अब आपके होगी ट्रांसलेशन, इंग्लिश टू हिंदी एंड हिंदी टू इंग्लिश, दोनों होंगे आपके 15 नंबर के। टोटल 10 लाइनों का आपका होगा पैराग्राफ। आपने करनी है बोथ ट्रांसलेशन, हिंदी से इंग्लिश में भी एंड इंग्लिश से हिंदी में भी। एंड द लास्ट आपका रहेगा कंप्यूटर। ये आप करेंगे 20 क्वेश्चन कंप्यूटर के। तो इस तरीके से ये कितना हो गया? 15 15 30, 30 15 45, 45 15 60 एंड 60 20 80। 80 का ये होगा पेपर आपका मेंस। और उसके बाद क्या होगा? आपको 45% आपको नंबर लेने पड़ेंगे। इस 80 में से आपको 45% नंबर लेने पड़ेंगे, तभी आपकी मेरिट बनेगी। जिस कैंडिडेट के नंबर 45 से नीचे होंगे उसको काउंट नहीं किया जाएगा फर्दर इंटरव्यू के लिए। मतलब 45 आपको लेने ही पड़ेंगे परसेंट इसमें 80 में से। अब आपका आता है टाइपिंग टेस्ट। टाइपिंग आपका होगा 30 वर्ड प्रति मिनट। आपको 1 मिनट में करने हैं 30 वर्ड टाइप। और आपको 10% है माफ़ गलतियाँ। 10% आपको गलतियाँ माफ़ है, लेकिन इसमें भी कुछ कंडीशन ये है कि अगर आपने 30 से ऊपर गलतियाँ की, मतलब आपने 31 गलतियाँ कर दी 300 शब्द पे, तो आप हो जाएंगे डिसक्वालीफाई।
और इसके बाद जो मेंस और रिटन को करेगा क्वालिफाई वो पहुंचेगा इंटरव्यू में। ये रहा उसका इंटरव्यू का सिलेबस। 4 नंबर आपकी जीके है, 3 का आपका एक्सपीरियंस नंबर है एंड 3 आपका क्वालिफिकेशन नंबर है। इसको तो अभी बताने की जरूरत नहीं है, इसको आप खुद पढ़ लेंगे पीडीएफ में। अब करते हैं बात इंस्ट्रक्शन की। इसमें आपको कुछ कोविड की इंस्ट्रक्शन करनी पड़ेगी फॉलो। आपको पता होगा कि आजकल कोरोना काल चला है, फिर से तो कोरोना के केस आ रहे हैं, तो कुछ ये इंस्ट्रक्शन आपको फॉलो करना पड़ेगी। इंस्ट्रक्शन टू ऑल कैंडिडेट, मतलब आपको इस पीडीएफ में मिलेगी इंस्ट्रक्शन कोविड-19 की भी, और जो आपका टेस्ट है आपका रिटन एंड मेन उसके लिए भी। इंस्ट्रक्शन क्या रहेगी आपकी? कैंडिडेट आर रिक्वायर्ड टू रिपोर्ट एट द वैल्यू दैट इज न्यू ऑडिटोरियम हाई कोर्ट ऑफ एचपी। आपने एचपी हाई कोर्ट में जाना है न्यू ऑडिटोरियम में 1 आवर बिफोर, मतलब आपको 10:30 बजे बुलाया है, आपने पहुंचना है 9:30 बजे। आपके पास क्या क्या होना चाहिए? एडमिट कार्ड, आईडी प्रूफ, एज प्रूफ, एजुकेशन क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट, मेडिकल सर्टिफिकेट, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, कैटेगरी सब कैटेगरी सर्टिफिकेट। और आपको करना पड़ेगा टैपिंग का एडमिट कार्ड डाउनलोड, मतलब आपका जो मेन एंड टैपिंग टेस्ट है उसका आपको करना पड़ेगा डाउनलोड एडमिट कार्ड। वो कहाँ से होगा? इस लिंक से होगा www.hphcrecruitment.in। इस लिंक पे आप जाएंगे, आपको करना पड़ेगा लॉगिन करने के बाद आप चेक करेंगे अपना एडमिट कार्ड। वो आपका एडमिट कार्ड होगा टैपिंग का भी प्लस रिटर्न का भी, उसको आप लेके जाएंगे। ये सभी पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी? हमारे टेलीग्राम चैनल पे। टेलीग्राम का लिंक कहाँ मिलेगा? वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे। और आप खुद भी सर्च कर सकते हो टेलीग्राम पे, यू हैव टू राइट @CS कैपिटल में _solution 95। अगर आप टेलीग्राम में सर्च बॉक्स में लिखेंगे तो आपको चैनल मिल जाएगा, अदरवाइज़ डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दिया गया है। लेकिन कुछ केस में ऐसा हो रहा है कि वो लिंक काम नहीं करता है, उस केस में आपको बता रहा हूँ मैं कि आप खुद भी सर्च कर सकते हो। तो इस वीडियो में हमने क्या देखा कि आपका आ चुका है मेन एंड टैपिंग का शेड्यूल एचपी हाईकोर्ट क्लर्क का। 31 जुलाई को ये होगा 10:30 बजे। आपने पहुंचना है 9:30 बजे। विश यू ऑल द बेस्ट फॉर योर मेन रिटन टेस्ट प्लस टाइपिंग टेस्ट। और मैं कोशिश करूँगा कि आपको कोई प्रीवियस पेपर प्रोवाइड करवाऊँ मेंस का। अभी तक वो अरेंज नहीं हो पाया है, लेकिन जैसे ही वो पेपर अरेंज होगा मेंस का प्रीवियस क्लर्क का, आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा चैनल के माध्यम से। इसलिए अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उसको कर लीजिए, ताकि आने वाली हर एक नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके लेटेस्ट। अगर आपको वीडियो लगी इन्फॉर्मेटिव तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने हर एक दोस्त को शेयर कर दीजिए एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए, प्लस नए कंटेंट के साथ, नए नॉलेज, नए कंसेप्ट के साथ। सी यू सून, वेरी सून। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।